लखीमपुर खीरी में इन दिनों एफएसआई यानी एफसीआई कैंपस में मौजूद बंदरों को खांसी जैसी शिकायत की खबर है। बताया जा रहा है कि यहां करीब 500 बंदर हैं। यहां 2 बंदरों की रहस्यमयी मौत भी हो चुकी है। मौत के साए में सैकड़ों बेजुबान, 2 बंदरों की रहस्यमयी मौत, बंदरों को अजीब बीमारी। कोरोना काल में जहां लोग वैसे ही खौफ के साए में जी रहे हैं, तो लखीमपुर खीरी में इन दिनों एफसीआई कैंपस में मौजूद बंदरों की खांसी जैसी शिकायत ने लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। बताया जा रहा है कि 500 के आसपास बंदरों के झुंड में ये बीमारी की शिकायत पिछले कुछ दिनों से सामने आ रही है। खास बात यह है कि 2 बंदरों की रहस्यमयी तरीके से मौत भी हो गई है और जिसकी वजह अभी तक साफ नहीं हो सकी है। ये सूचना प्राप्त हुई थी कि बंदर कुछ अस्वस्थ हैं, तो इस संबंध में जाकर के वहाँ निरीक्षण किया गया है। खाने पीने के समुचित व्यवस्था का प्रबंध किया जा रहा है और पशु चिकित्सकों के माध्यम से भी व्यवस्था की जा रही है कि कोई बंदर का बीमार दिखता है तो उसका स्वास्थ्य परीक्षण किया जाएगा। हैरान करने वाली बात यह है कि बंदरों के झुंड में कुछ बंदर सुस्त भी दिखाई पड़ रहे हैं। और यह आशंका भी जताई जा रही है कि देश में फैले कोरोना संक्रमण के बादल कहीं इन बंदरों पर तो नहीं मंडरा रहे। शारिक खान, भारत समाचार, लखीमपुर।